Hi. In this video, our essay prompt is, it is expected that there will be a higher proportion of old people than young people in the future in some countries. Do you think it is a positive or a negative development? So I have underlined some important words like higher proportion. For higher proportion, you can use different synonyms in your essay, like you can write large percentage and high percentage, large number, high number, or significant number. These all words are synonyms for this higher proportion. For old people, you can write graying society. It is the inescapable truth that we are heading towards a graying society. Means there are more old people than young people, which means that the population of the elderly is soaring. Old people and elderly, these are synonyms. Look, these are synonyms, or you can say topic related vocabulary words. Topic is related to old people and graying society. Gray means gray hairs. Say ye wording hai, kyunki jo old people hote hai, they have gray hairs. So graying society. ठीक है, इनकी एज ज्यादा हो जाती है. ग्रेइंग सोसाइटी, सोसाइटी में ओल्ड पीपल, एल्डरली पीपल ज्यादा हैं. ठीक है, और देखिए हमने सोरिंग वर्ड यूज किया. मीन्स ये पैराफ्रेजिंग में हमने इंस्टेड ऑफ राइटिंग ओल्ड पीपल, वी आर राइटिंग ग्रेइंग सोसाइटी एंड एल्डरली पॉपुलेशन ऑफ द एल्डरली सोरिंग. Scientists predict that there would be a fewer youth than olds. So for old people, you can write graying society, elderly, olds, population, aging should be seen as a success story. It brings social and economic challenges for the nations. Okay. And for old people, you can also write aged people or older population. We cannot demonize the older population because one day we too will pass through that stage. You can also write grow old. The challenge for the future is to ensure that people everywhere can grow old with security and dignity. Elderly, older workers, also part-time older workers do not need the benefits. Okay, and you can also write old ages, aged society, graying society, old aged society, aging. You can also write this word and this word, A-G-E-I-N-G, A-G-I-N-G, both are correct. Dono hi theek hai. Aap kuch bhi likh sakte hain in dono mein se. In summary, aging is inescapable. आप ये कहेंगे ई नहीं लगाया तो गलत हो गया, ई लगा दिया तो गलत हो गया. बोथ आर करेक्ट. लाइक हेयर पॉपुलेशन एजिंग एंड हेयर ए जी ई आई एन जी एंड हेयर एजिंग इज इनएस्केपेबल. एंड यू कैन ऑल्सो राइट सीनियर सिटीजन्स. सीनियर सिटीजन्स भी ओल्ड पीपल को ही कहते हैं. सो दीज ऑल इन पिंक, दीज आर ऑल सिनोनिम्स फॉर ओल्ड पीपल. And you can say also topic related vocabulary words. Okay, so senior citizens, aging, old age society, older workers, elderly, grow old, older population, and population aging, old, graying society, and elderly. These are all, you can say, ways for writing this word in different ways. Old people को हमने एक्सप्लेन किया है, हमने ओल्ड पीपल. अब ओल्ड पीपल ऐसे प्रॉम्प्ट में है वर्ड, सो ये वर्ड हमें यूज करना पड़ेगा क्योंकि हम इसके बारे में बात कर रहे हैं. लेकिन अगर हम इसकी रेपिटिशन करेंगे इस वर्ड की, ओल्ड पीपल की, तो हम एग्जामिनर से ज्यादा बैंड स्कोर्स एक्सेप्ट नहीं कर सकते. इन ऑर्डर टू इम्प्रेस द एग्जामिनर, we have to use topic related vocabulary words and synonyms and also collocations. Like society ki collocation dekhen, growing society and old aged society. Graying society and old aged society, these are synonyms. And also you can say collocation,
अगर आपने कमेंट्स पढ़े हो एग्जामिनर के कैम्ब्रिज बुक में, तो वो कोलोकेशंस का भी मेंशन करते हैं कि इस स्टूडेंट ने ये कोलोकेशंस यूज़ किए हैं और ये बहुत अच्छी यूज़ की हैं। तो ये जैसे ग्रेइंग सोसाइटी है, ओल्ड एजेस सोसाइटी है, दीज आर सिनोनिम्स, दीज आर एंड दीज आर कोलोकेशंस फॉर दिस वर्ड सोसाइटी। तो आपने कोलोकेशंस भी यूज़ करनी है, टॉपिक रिलेटेड वोकैबुलरी वर्ड्स एंड सिनोनिम्स। ओके, नाउ नेक्स्ट यंग पीपल। For young people, you can write fewer youth. Scientists predict that there would be fewer youth than olds in the near future. हमने young people को यहाँ repeat नहीं किया. We are using this word fewer youth. You can also write youngsters. Lesser number of youngsters would mean lesser people working, which will decrease the revenue received by the government from taxes. You can also write adolescent. Okay, and in the future. अब while paraphrasing introduction, we are not writing in the future. We have added a word near and we are writing in the near future. This is the good way of paraphrasing. हमने एक word in the future हमने use किया है, no doubt. But we have added a word in the near future. You have to paraphrase like this. And in some countries, इसके लिए हमने यहाँ पे use किया nations. Countries and nations are synonyms. तो देखा आपने कि वी आर यूजिंग टॉपिक रिलेटेड वोकैबुलरी वर्ड्स, सिनोनिम्स एंड कोलोकेशंस। वी आर आल्सो यूजिंग कोलोकेशंस। सो इंस्टेड ऑफ राइटिंग कंट्रीज, वी आर यूजिंग दिस वर्ड नेशंस। एंड इन बॉडी पैराग्राफ वी आर राइटिंग डेवलप कंट्रीज। कंट्रीज हम यूज कर रहे हैं, बट वी आर राइटिंग डेवलप कंट्रीज। एंड इन द सेकेंड बॉडी पैराग्राफ वी आर राइटिंग डेवलपिंग कंट्रीज। एंड यू कैन ऑल्सो राइट नेशंस एंड स्टेट, दीज आर सिनोनिम्स। And in conclusion, we are writing countries advancement instead of writing in some countries. ऐसे प्रॉब्लम तो यही है ना, in some countries. But in introduction, we are writing nations. In first body paragraph, we are writing developed countries. In second body paragraph, we are writing developing countries. And in conclusion, we are writing countries advancement. And इन द फ्यूचर फॉर दिस, मैंने आपको ये बता दी इन द नियर फ्यूचर। एंड इन दिस थर्ड बॉडी पैराग्राफ वी आर राइटिंग चैलेंज फॉर द फ्यूचर। सो इस पूरे एसे को देखें, सिनोनिम्स को लर्न करें और इसको रीड करें, आपको आइडियाज हो जाएंगे। क्योंकि इसमें हमने नेगेटिव पॉइंट्स भी बताने हैं और हमने ये बताने हैं कि इट इज अ पॉजिटिव और अ नेगेटिव डेवलपमेंट। तो ये अब आप पे है, दैट इज योर ओपिनियन, दैट इज अप टू यू। वट डू यू थिंक, इज इट अ पॉजिटिव और अ नेगेटिव डेवलपमेंट? इफ यू थिंक दिस इज अ पॉजिटिव डेवलपमेंट, तो आपने अपनी एग्जाम्पल्स उस तरह से देंगे। एंड इफ यू थिंक दिस इज अ, जो भी आप सोचते हैं नेगेटिव और पॉजिटिव, आपने उस तरह से अपनी जो है एग्जाम्पल देनी है और उस तरह से अपने आपको, अपने बॉडी पैराग्राफ्स को आपने अरेंज करना है और फिर उसी के मुताबिक आपने अपना कॉन्क्लूजन लिखना है। अब इसमें इन समरी, एजिंग इज इनएस्केपेबल आर प्रीडोमिनेंटली ओल्ड एजेस सोसाइटी विल सर्टेनली हैव अ नेगेटिव इम्पैक्ट ऑन कंट्रीज एडवांसमेंट एंड सो इट हैज टू बी प्लान्ड वेल। द कंट्रीज विल हैव टू स्पेंड ऑन प्रोलोंगिंग द क्वालिटी ऑफ लाइफ फॉर द सीनियर सिटीजन एंड प्रोवाइडिंग जॉब अपॉर्चुनिटीज टू देम फॉर एज लॉन्ग एज दे आर एबल टू। तो मेरा जो कॉन्क्लूजन है वो ये है, ओके, सो पॉजिटिव्स ऑफ ग्रोइंग सोसाइटी एंड हाउ टू मीट द चैलेंजेस। अगर आप सोचते हैं कि ये नेगेटिव डेवलपमेंट है, देन आप अपना पैराग्राफ उस तरह से अरेंज करें, अपना ऐसे उस तरह से अरेंज करें, अपने बॉडी पैराग्राफ्स उस तरह से लिखें, एंड देन आपको अपना कंक्लूजन उस हिसाब से लिखना पड़ेगा जो आप सोचते हैं, जो आपका ओपिनियन है, ठीक है। लेकिन आपको कंसिस्टेंट रहना है अपने ओपिनियन में। आप न्यूट्रल स्टेटमेंट नहीं देंगे कि आप पॉजिटिव भी बता रहे हैं, नेगेटिव भी बता रहे हैं और आपको समझ नहीं आ रही कि आप कहना क्या चाहते हैं, एग्जामिनर को समझ नहीं आ रही। आपका क्लियर कट पॉइंट होना चाहिए कि आप क्या सोचते हैं, ठीक है। ये वर्ड्स यूज करके आपने अपने एसे को एक्सप्लेन करना है, क्योंकि अगर आपके पास वर्ड्स ही नहीं होंगे, अब आप हायर प्रोपोर्शन ही रिपीट किए जा रहे हैं, ओल्ड पीपल ही यूज किए जा रहे हैं, यंग पीपल यही वर्ड यूज किए जा रहे हैं, ना आप टॉपिक रिलेटेड वोकैबुलरी वर्ड्स यूज करें, ना आप सिनोनिम्स यूज करें, देन इट वुड नॉट बी गुड फॉर योर बैंड स्कोर्स। इन ऑर्डर टू इम्प्रेस द एग्जामिनर, आपकी
एक्यूरेसी, आपके स्पेलिंग मिस्टेक्स नहीं होने चाहिए, सेंटेंस स्ट्रक्चर आपका ठीक होना चाहिए, आपने सिर्फ सिंपल सेंटेंसेस नहीं यूज करने, आपने कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस भी यूज करने हैं, कंडीशनल सेंटेंसेस भी यूज करने हैं और कंपाउंड सेंटेंसेस भी यूज करने हैं, टॉपिक रिलेटेड वोकैबुलरी वर्ड्स यूज करने हैं, तो मैं बार बार कहती हूँ, और सिनोनिम्स यूज करने हैं, ठीक है। आइडियाज इतने मैटर नहीं करते कि आपके बहुत हाई फाई आइडियाज हो, आपने जस्ट अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू देना है और क्लियर कट होना है कि क्लियर हो जाए एग्जामिनर को कि आप क्या सोचते हैं, आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, ये पॉजिटिव डेवलपमेंट है, अगर आप ये सोचते हैं तो आप ने इस पे स्ट्रिक्टली इसको फॉलो करना है आपने, ये नहीं कि आप बीच में लटक रहे हैं कि नेगेटिव है या पॉजिटिव है, आपको खुद नहीं समझ आ रही तो आप लिखेंगे क्या। ओके, सो दैट्स ऑल फॉर दिस वीडियो, इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस यू कैन आस्क मी इन कमेंट एंड प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल एंड लीव अ कमेंट एंड मेरी प्लेलिस्ट है, आई हैव मोर देन 250 प्लस एसेज इन दैट प्लेलिस्ट, और अगर आपको और आइडियाज चाहिए दूसरे एसेज पे तो आप वो वीडियोज देख सकते हैं।